I am Kiranpreet Kaur from Makkar IELTS, and today I'm going to discuss with you a graph which was seen on 18th January 2020 in the academic IELTS writing test in India. This graph is graph number 221 in my book IELTS Academic Essays from the Past Exams. Today, Indrup rewrote this essay to make it a bit simpler and make it a little bit easier. And this essay has been seen quite a few times earlier also. Some people think that economic progress is the only way to measure a country's success, while others think that there are other factors which can be used to measure a country's success. What are these factors? And among them, which one is more important than others? It is irrefutable that economic progress is one yardstick of determining a country's success. But there is a range of other non-economic factors, such as healthcare, standard of education, and availability of human rights, which can be used to judge the well-being of a nation. I believe that the standard of education is the most important factor. So this is the introduction in which I have just answered both the questions given, that what are the other factors and which one is more important. So let's go to the body paragraphs. One of the main factors besides economic progress which determine a country's development is the standard of education. The standard of education is important because a society to truly progress needs inquisitive minds. In other words, the education should focus on innovation and curiosity. Moreover, I think there should be good teaching and institutions right from primary level to the tertiary level. Another factor which is important is healthcare. A healthy workforce is not only more productive and efficient, but also more creative and innovative. Healthcare should be complete with focus on wellness and prevention to the cure. Besides healthcare, I think that the availability of basic human rights is fundamental to a progressive society. Fundamental human rights are essential for people to achieve their true potential and for a society to develop. For example, a society where people are not able to express themselves freely can certainly not develop and progress. I believe that out of all the factors listed above, the standard of education is the most important. Education, in a way, determines other factors like economic progress and healthcare and even availability of rights. An educated society would mean an efficient and creative workforce and thus a good economy. Similarly, education is critical to a good healthcare system in the sense that doctors and nurses need to be educated first before they can treat others. Last but not least, an educated society is more liberal and democratic and thus more accepting of everyone's rights. In conclusion, I would like to reiterate that although many factors can be used to measure a country's progress, I consider that level of education is the most significant. So this is the essay. Now I'll translate it in Hindi also. कुछ लोग सोचते हैं कि जो economic progress है वो सिर्फ एक ही तरीका है measure करने का कि कोई country successful है कि नहीं, पर बाकी लोग सोचते हैं कि और भी factors हैं जो measure कर सकते हैं किसी country की success को. ये कौन से factors हैं और इन factors में कौन सा बाकियों से ज़्यादा important है? इंट्रोडक्शन. ये इररिफ्यूटेबल है, ये सच है, इसको नकारा नहीं जा सकता कि इकोनॉमिक प्रोग्रेस एक यार्डस्टिक है किसी कंट्री की सक्सेस को जानने का. बट एक रेंज ऑफ फैक्टर्स है और जो नॉन इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं जैसे कि हेल्थ केयर, जैसे कि स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन एंड ह्यूमन राइट्स की अवेलेबिलिटी, जो कि यूज़ किए जा सकते हैं किसी नेशन की वेलबींग को जज करने के लिए. मेरा मानना है कि स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है. एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर इकोनॉमिक प्रोग्रेस के अलावा जो सबसे मेन फैक्टर है
वो है स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन. ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अगर सोसाइटी को सच में प्रोग्रेस करना है तो उसको इंक्विजिटिव माइंड चाहिए, जो जानने की इच्छा रखते हो. एजुकेशन जो है वो उसको फोकस करना चाहिए इनोवेशन पे, नयापन लाने में, एंड क्यूरियोसिटी मीन्स जानने की इच्छा जागरूक करने में. और मेरा मानना है कि मेरा सोचना है कि अच्छी टीचिंग जो है, अच्छे टीचिंग इंस्टीट्यूशंस प्राइमरी लेवल से लेके टर्शरी लेवल होता है थर्ड लेवल, दैट इज़ यूनिवर्सिटी कॉलेज लेवल, उस तक जाने चाहिए. अनदर फैक्टर जो इम्पॉर्टेंट है वो है हेल्थ केयर. हेल्दी वर्कफोर्स, जो काम करने वाले लोग हैं, अगर हेल्दी होंगे तो मोर प्रोडक्टिव होंगे, एफिशिएंट होंगे, पर एंड इसके अलावा मोर क्रिएटिव और इनोवेटिव भी होंगे. और हेल्थ केयर जो है उसको फोकस करना चाहिए सबकी वेलनेस पे और प्रिवेंशन पे, और फिर प्रिवेंशन के अलावा क्योर पे भी. अगर किसी को कुछ हो जाता है तो उसके क्योर पे भी हेल्थ केयर को फोकस करना चाहिए. हेल्थ केयर के अलावा अवेलेबल बेसिक ह्यूमन राइट्स की जो अवेलेबिलिटी है वो फंडामेंटल है किसी प्रोग्रेसिव सोसाइटी के लिए. वो बहुत बेसिक है टू प्रोग्रेसिव सोसाइटी. फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स आर एसेंशियल फॉर पीपल टू अचीव देयर ट्रू पोटेंशियल. ये ज़रूरी है लोगों के लिए अपना सही पोटेंशियल अचीव करने के लिए और किसी सोसाइटी को डेवलप करने के लिए. उदाहरण के तौर पे, अगर किसी सोसाइटी में लोगों को अपने आप को एक्सप्रेस नहीं किया करने की हक नहीं है तो वो सोसाइटी कभी भी डेवलप नहीं हो सकती और प्रोग्रेस नहीं हो सकती. तीसरा बॉडी पैराग्राफ है, मेरा मानना है कि आउट ऑफ ऑल द फैक्टर्स जो ऊपर मैंने लिखे हैं, उन सब फैक्टर्स में से स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एजुकेशन अदर फैक्टर्स को भी डिटरमिन करता है, जैसे इकोनॉमिक प्रोग्रेस एंड हेल्थ केयर एंड इवन अवेलेबिलिटी ऑफ राइट्स. एजुकेशन पे ही इकोनॉमिक प्रोग्रेस है. एजुकेटेड सोसाइटी में एफिशिएंट और क्रिएटिव वर्कफोर्स होगा क्योंकि वही ज़्यादा कमाएंगे तो इकोनॉमी बेटर हो जाएगी. फिर अगर एजुकेशन है तो हेल्थ केयर सिस्टम अच्छा है क्योंकि डॉक्टर्स नर्सेज को पहले एजुकेट करना पड़ता है ना, फिर ही जाके वो हेल्थ केयर प्रोवाइड करते हैं. एंड एजुकेटेड सोसाइटी ज़्यादा लिबरल है और डेमोक्रेटिक है और फिर सबके राइट्स को एक्सेप्ट करती है. सो एजुकेशन जो है उस पर बाकी फैक्टर्स भी डिपेंड करते हैं, इसलिए मेरा मानना है कि एजुकेशन जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर है. सो इन कंक्लूजन मैंने रिएट्रेट करा है, दोबारा कहा है कि चाहे बहुत सारे फैक्टर्स हैं, एजुकेशन सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, इम्पॉर्टेंट है. दिस एस्से हैज़ बीन रिटन बाय इंद्रूप सिंह एंड इंट्रोडक्शन में वही है क्वेश्चन का आंसर देने हैं. फिर वन मेन फैक्टर बिसाइड्स इकोनॉमिक प्रोग्रेस, तो वन मोर फैक्टर बिसाइड्स इकोनॉमिक प्रोग्रेस जो है वो है एजुकेशन. तो इज़ एजुकेशन. और फिर दूसरे पैरे में अदर फैक्टर्स हैं जैसे हेल्थ केयर एंड अवेलेबिलिटी ऑफ ह्यूमन राइट्स है. फिर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, फिर उसको मैंने दोबारा एजुकेशन बोला है. पर आप नोट करो कि एजुकेशन के वाले पॉइंट्स जो पहले पैरे में डाले हैं वो नहीं डाले हैं, थोड़ा डिफरेंट करके लिखा है, इसलिए ये थर्ड पैरा अच्छा बन गया. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग पेशेंटली. And all these essays जो past में exams में आए हुए हैं और जो repeat हो रहे हैं मेरी book में है, IELTS academic essays from the past exams. And you can buy it online also, and it's available in all the bookstores, especially in Punjab, in most bookstores in Gujarat, Kerala and Haryana also. Thank you very much for watching patiently.